हमारे पास में आए थे, इनको रिब्स पेन हो रहा था, कफिंग कर रहे थे, कफिंग के थ्रू उसके बाद में रिब्स में पेन आ गया था। और अभी हमारे पास नॉन सर्जिकल नॉन मेडिसिनल मैनेजमेंट हम करते हैं, उसके लिए आए थे ये। और बेसिक मैनेजमेंट किया था मैंने, बीच में एक दिन ड्राई नीडल किया था। उसके बाद से आज हम इनका एक कैरोप्रैक्टिस एडजस्टमेंट करेंगे। बेसिकली एडजस्टमेंट नहीं करेंगे, मैनुअल थेरेपी करेंगे और उसके बाद में मैडम का फीडबैक लेंगे। मैम आपको क्या हो गया था, कुछ बताएंगे आप? काफ़ी दर्द था। अभी कैसा महसूस कर रहे हैं जब से हमारे पास आ रहे हैं? काफ़ी आराम है मुझे, जब से आपने वो एडजस्टमेंट दिया था जी, जी। उसके बाद से काफ़ी आराम है। लेकिन बस उठने में और बैठने में जरूरत है। अच्छा, कोई मेडिसिन भी ली आपने इधर भी? नहीं, इधर भी कोई मेडिसिन नहीं ली। राइट साइड में इधर रिब्स में इनको पेन आ रहा है, उसका मैनुअल थेरेपी करेंगे और उसके बाद में मैडम का फीडबैक लेंगे। तो मैं ऊपर करूँगा मैडम, लंबी सांस लेना है आपको, डीप ब्रीथ, गुड। जब नीचे करूँगा तो छोड़ना है, रिलैक्स। फिर से, गुड। फिर से, दिस इज पंप हैंडल मूवमेंट ऑफ द रिब्स इन विच वी डू द ओपनिंग ऑफ द रिब्स। रिब्स की अभी ये इधर से ओपनिंग कर रहे हैं एंड वी कैन डू इट विद द कोऑर्डिनेशन विद द ब्रीदिंग। जब हम ऊपर लेकर के जाएंगे वी हैव टू इनहेल ताकि लंग्स कैपेसिटी हमारी अच्छे से खुल जाए। नीचे करेंगे तो एक्सहेल करना है, बाहर की तरफ छोड़ना है, ठीक है। डीप ब्रीथ, गुड। फिर से, वेरी ठीक। बैठिएगा करवट लेकर, सांस लेंगे, हाथ बाहर की तरफ ऐसे आएगा और मुंह से छोड़ते हुए अंदर बैठना है, वेरी गुड। फिर से, वेरी गुड। जब बाहर करेंगे सांस अंदर लेना है, ऐसे करेंगे सांस को छोड़ना है। These are the breathing exercises to increase the lung capacity and increase the oxygenation in the body. राइट साइड में पेन आ रहा था आपको ना, ठीक है, ऐसे लेके सीधे। Doing the segmental breathing exercises to increase the blood circulation in oxygenation in this area. You have to take deep breath. लंबी सांस लीजिएगा नाक से, लंबी सांस लीजिए, हाँ छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, गुड। फिर से लंबी सांस, बहुत बढ़िया, छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, गुड। फिर से लंबी सांस, वेरी गुड, छोड़िएगा, बहुत बढ़िया। फिर से लंबी सांस, छोड़िएगा, गुड। लंबी सांस, छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, वेरी गुड। फिर से लंबी सांस, बहुत बढ़िया, छोड़िएगा, गुड, रिलैक्स। फिर से लंबी सांस, डीप ब्रीथ, छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, लंबी सांस, छोड़िएगा, गुड। लंबी सांस, छोड़िएगा, रिलैक्स, बैठिए। अभी देखिए पेन कैसा है। एक्सरसाइजेस करेंगे मैडम, उसके बाद में पेन आपको कैसा लग रहा है? अभी बहुत ही कम हो गया है। कम हो गया, ठीक है। अभी मैं रिब्स का मैनिपुलेशन करूंगा, विच इज़ वन ऑफ द मोस्ट एडवांस टेक्निक है, मैनुअल थेरेपी की टेक्निक है, कैरोप्रैक्टिस में भी हम यूज़ करते हैं, जिसमें हम रिब्स का मैनिपुलेशन करते हैं, पूरे रिब्स की ओपनिंग कर देंगे। आई विल डू इट एंड उसके बाद में मैडम का और फीडबैक लेंगे। और ये वर्ल्ड में टॉप मैनेजमेंट में आता है। अभी वो हम मैनेजमेंट करेंगे आपका, ठीक है। पेट के बल लेटिएगा, रिलैक्स लेटेंगे मैम। रिब्स का मैनिपुलेशन कर रहे हैं, जस्ट रिलैक्स, आपको कुछ भी नहीं करना है। ढीला छोड़ेंगे, एकदम ढीला छोड़िए, रिलैक्स। एक लंबी सांस, लंबी सांस, डीप ब्रीथ करिए, छोड़िए, डीप ब्रीथ, छोड़िए, पूरा छोड़िए, बस। लंबी सांस, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, डरना नहीं है, रिलैक्स छोड़िए, हाँ। लंबी सांस, पूरा छोड़िए, पूरा छोड़िए, गुड। फिर से लंबी सांस, पूरा छोड़िए, पॉज करना, हाँ। डीप ब्रीथ, पूरा छोड़िए, रिलैक्स छोड़िए, गुड। लंबी सांस, पूरा छोड़िए, गुड। अभी मैम एकदम आराम से रहेंगे, ठीक है। लंबी सांस लीजिए, छोड़िएगा, पूरा छोड़िए, हाँ, गुड। लंबी सांस, पूरा छोड़िए, गुड। लंबी सांस, पूरा छोड़िए, लंबी सांस, पूरा छोड़िए, ठीक है। पोस्ट ट्रीटमेंट कंफर्टेबल है मैम? जी।
मैडम का एक फीडबैक ले रहे हैं, बताइए मैम कैसा आपको अभी लग रहा है? अभी मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा थोड़ा है। जोर से बोलिएगा। अभी मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। जी जी। तो पेन कम हो गया? बहुत कम हो गया है। ठीक है, ये जो ट्रीटमेंट हमने किया इसके लिए क्या कहना चाहेंगे? आपको कैसा फील हुआ? विदाउट मेडिसिन हमने काम किया, कोई दवाई हम नहीं देते, तो ये कैसा आपको लगा इसके? बहुत अच्छा लगा मुझे यहाँ पे। अच्छा ठीक है, एक आपकी परमिशन चाहिए, क्या वीडियो हम शेयर कर सकते हैं, दूसरे लोगों को दिखा सकते हैं? ठीक है, थैंक यू।